जी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उम्मीद है कि खरीद से होंगे मैं हूं आपका होस्ट कल समझ है और आप देख रहे हैं हेल्पिंग कीज आज हम आपको बताएंगे कि रिक्शा एडवर्टाइजमेंट के क्या बेनिफिट्स हैं इसको कैसे एग्जीक्यूट किया जाता है और इसकी कंपेन कैसे डिज़ाइन की जाती है और आपको आपके बिजनेस को कैसे ये ग्रो करने में मदद देता है जी फ्रेंड्स रिक्शा एडवर्टाइज़मेंट आज बहुत ही ग्रोइंग मीडियम है जो कि हर एक बिजनेस प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहा है और आपको भी इसका इस्तेमाल लाजमी करना चाहिए और अब मैं बताता हूँ आपको कि क्यों ज़रूरी है इसका इस्तेमाल रिक्शा एडवर्टाइजमेंट सबसे पहले तो बहुत चीप है चीप किस तरह है कि इसके अंदर जो की है ढाई से तीन की फ्लैक्स जपती है सौ से डेढ़ सौ दो रिक्शा लेता है और उसके बाद एग्जीक्यूशन कॉस्ट आती है तो टोटल आपकी कॉस्ट छः से सात के दरमियान आती है ये सिटी टू सिटी वेरी करता है लाहौर में कराची में इस्लाम में रावलपिंडी में मुल्तान में कोयटा में भावलपुर में रहीम यार खान में उसके अलावा सागढ़ में दादू में सखर में कहीं भी आपने करवानी हो तो ये बहुत यानी कि वेरी करता है कॉस्ट टू कास्ट अच्छा इसमें हम आपको बताएंगे सबसे पहले कि रिक्शा एडवर्टाइजमेंट के बेनिफिट्स क्या हैं रिक्शा एडवर्टाइजमेंट के बेनिफिट ये हैं कि अगर एक रिक्शा पूरे लाहौर में ये घूमता है और तकरीबन सात से आठ घंटे घूमता रहता है यानी कि एक जगह से सवारी पकड़ी और दूसरी जगह ट्रैवल किया वहाँ से सवारी पकड़ी और आगे ट्रैवल किया और ये चलता रहता है रोड के ऊपर भी और किस जगह खड़ा भी होता है तो उसमें क्या आपको बेनिफिट मिलता है इसको आपको बेनिफिट इस तरीके से मिलता है कि सत्तर से अस्सी हज़ार लोग एक दिन में एक रिक्शा को उस पर आई बॉल ड्रॉप होता है यानी कि उसमें नज़र पड़ती है और कितने लोग उसको कैच करते हैं कितने लोग उस पर साइनअप करते हैं क्यू आर कोड को स्कैन करते हैं या आपके नंबर दिए को स्कैन करते हैं आपकी वेबसाइट को अगर कोई ऐप आप है आपकी उसके तरीके से उस तरीके से से मतलब उस आपको अप्रोच करते हैं तो आपके लिए कितना बेनिफिट हो सकता है अगर आपका रिक्शा लाहौर के अंदर टू से फाइव हंड्रेड में हो तो आप बहुत अच्छे तरीके से इसको ग्रो कर सकते हैं लाहौर में भी कराची में भी इस्लाम किसी भी सिटी में हो तो अगर आप ये सर्विस लेना चाहते हैं तो हमसे राबाद कर सकते हैं हमारा मोबाइल नंबर है हंड्रेड जीरो और अब मैं आपको बताऊँगा कि रिक्शा एडवर्टाइजमेंट को मजदी किस तरीके से बेहतर किया जा सकता है सबसे पहले तो इसमें आता है डिजाइन डिजाइन क्या होता है रिक्शा एडवर्टाइजमेंट को डिजाइन है वो आई कैचिंग होना चाहिए ज़्यादा उसमें रशी नहीं होना चाहिए क्योंकि जब कार और रिक्शे के पीछे पड़ रही होती है या मोटरसाइकिल ड्राइव के या रिक्शे के अंदर बैठे हुए लोग उसको देख रहे होते हैं या टैक्सी में या कार में या किसी भी मीडियम में जब वो जा रहे होते हैं ट्रैवल कर रहे होते हैं तो रिक्शा उनके आगे होता है और वो कैसे रीडेबल होगा वो, वो कम से कम दस से पंद्रह फीट दूर से रीडेबल होना चाहिए नंबर टू इसके अंदर आप रिक्शे को रिक्शे ड्राइवर को आप उसका यूनिफॉर्म ब्रांड कर सकते हैं रिक्शे के पीछे बैक फ्लैक्स आप लगा के ब्रांड कर सकते हैं रिक्शा के डोर आउटर डोर में और इनर डोर में स्टिकर्स पेस्ट कर सकते हैं उसके अलावा जो है आप इसका रिक्शे वाले को कह सकते हैं कि जो आपके पास वाली बैठे उसको फ्लायर ड्रॉप कर सकते हैं वहाँ पर जो रिक्शे पर आपके उस रिक्शे में जिसके ऊपर फ्लैक्स लगी हुई है सात और जब बैठे और पीछे फ़्लैक्स लगी हुई उसको गिड गिफ्ट टैंपर दे सकते हैं यानी कि इसमें बहुत से तरीके हैं जो इसको और बेहतर तरीके से एडवर्टाइज़ किया जाता है उम्मीद है कि आज की वीडियो को पसंद आई होंगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज